हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो कैसे हैं आप सब। आशा करता हूं आप सब खुश होंगे, प्रसन्न होंगे। मैं डॉक्टर अंकित शर्मा अपने चैनल डॉक्टर अंकित होम्योपैथिक में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज मैं आपके लिए लेके आया हूं एक नया टॉपिक, जिसमें हम बात करेंगे हेमसिस के बारे में, यानी कि ऐसी समस्या जब खांसते वक्त अंदर से खून निकलता हो। शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। यह वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए है। कोई भी मेडिसिन लेने से पहले एक बार अपने चिकित्सक से परामर्श अवश्य लें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। हेमसिस, आखिर ये हेमसिस है क्या। ज़्यादातर मामलों में खांसी एक सामान्य वायरस के कारण होती है और साधारण खांसी लगभग जनरल ट्रीटमेंट से ही सही हो जाती है। लेकिन खांसी के साथ खून आना वो समस्या है जिसमें तुरंत ट्रीटमेंट की ज़रूरत पड़ती है। खांसी के साथ खून आना फेफड़ों में कैंसर होने का सबसे बड़ा संकेत होता है। जब खांसते समय या थूकते समय खून आए तो हेमसिस की बीमारी हो सकती है। ऐसा कई कारणों से हो सकता है, जैसे बैक्टीरियल, अस्थमा, निमोनिया, टीबी, फेफड़ों में फोड़ा होने पर, हीमोग्लोबिन की कमी, एंडोमेट्रियोसिस या इन्फ्लामेटरी इन्फेक्शन। तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं हेमसिस में यूज़ की जाने वाली कुछ इफ़ेक्टिव मेडिसिन की ओर। हमारी पहली मेडिसिन है एकालिफा इंडिका। वो लोग जिनके सीने में बहुत ज़्यादा जलन होती है और धड़कनें बहुत तेज़ हो जाती हैं, उसी के साथ खांसते समय खून आता है। सुबह के समय खून बहुत ज़्यादा चमकदार होता है, चमकीला होता है और शाम के समय खून थक्केदार निकलता है। अगर पेशेंट को ऐसे सिम्टम आ रहे हैं तो ऐसे केस में एकालिफा इंडिका क्यू 15-15 बूंद सुबह, दोपहर, शाम आधे कप गुनगुने पानी में मिला के देना चाहिए। हमारी दूसरी मेडिसिन है एकोनाइट नेपेलस। ऐसे लोग जिनके सीने में जलन और पेट के निचले हिस्से में जलन हो और दर्द हो, बहुत ज़्यादा बेचैनी रहती है, ऐसे मरीजों को डर रहता है कि कोई उन्हें मार देगा। अगर पेशेंट को ऐसे सिम्टम या लक्षण आ रहे हैं तो उस केस में हम लोगों को एकोनाइट नेपेलस 200 2 बूंद सुबह, 2 बूंद शाम को डायरेक्ट टंग पे देनी चाहिए। हमारी थर्ड मेडिसिन है एंटीमोनियम टार्टिकम। ऐसे लोग जिन्हें बार बार खांसी, झागदार बल के साथ खून और जब वह खांसता है तब खून आता है और यह समस्या लंबे समय तक रहती है, तो ऐसे व्यक्तियों को एंटीमोनियम टार्टिकम 30 पोटेंसी 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर, 2 बूंद शाम को डायरेक्ट टंग पे लेनी चाहिए। हमारी फोर्थ मेडिसिन है कैक्टस जी। ऐसे लोग जिन्हें ऐंठन के साथ खांसी आती है, खून बहुत ज़्यादा निकलता है, हार्ट बीट बढ़ जाती है, उसे ऐसा महसूस होता है कि उसे किसी ने लोहे की जंजीरों से जकड़ रखा है, बिस्तर पर लेटते समय बहुत ज़्यादा दर्द होता है, थकावट, चिंता और बुखार की समस्या बनी रहती है, तो ऐसे लोगों को कैक्टस जी 30 पोटेंसी 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर, 2 बूंद शाम को डायरेक्ट टंग पे लेना चाहिए। हमारी फिफ्थ मेडिसिन है हेमामाइलिस। जिन व्यक्तियों के लंग्स में बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो गया है और खून बिना खांसते ही मुंह में आ जाता है और ऐसा महसूस होता है कि सीने से गर्म धार निकल रही है, सुबह उठने पर खून के स्वाद के साथ ही खांसी आती है, तो इस केस में हम लोगों को हेमामाइलिस क्यू 15-15 बूंद सुबह, दोपहर, शाम आधे कप गुनगुने पानी में मिला के लेना चाहिए। हमारी सिक्स्थ मेडिसिन है फास्फोरस। ऐसी खांसी जो मरीज को बहुत परेशान कर देती है, बिल्कुल निढाल कर देती है, जिसमें खांसी के साथ खून और बलगम मिला हुआ होता है और खांसते खांसते थक जाता है, तो इस केस में हम लोगों को फास्फोरस 30 पोटेंसी 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर, 2 बूंद शाम को डायरेक्ट टंग पे देनी चाहिए। आशा करता हूँ हमारी यह इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं हमेशा ही आप सबके लिए होम्योपैथी से संबंधित जानकारी लाता रहता हूँ। थैंक यू।